अभी एंटिक कलर करके पूरा जो है हो गया है। तो देखिए बाहर पूरा एंटिक कलर है और अंदर से अपना वाइट कलर है। देखिए अभी आप लोग को कैसा लग रहा है, पूरा चमगादड़ के जैसा खुलता है एकदम। हाँ हाँ, तो अभी पेंट है, तो नया नया पेंट है, इसके लिए पकड़ रहा है थोड़ा, जो अभी चलते चलते इजी हो जाएगा। सामान रखने के लिए मस्त एकदम है। ऊपर 2 लॉक सिस्टम दे दिए है, लॉक हो जाएगा।